बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मानसून 2022 की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के साथ हाजिर हूँ। ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक अगले हफ्ते के वस्त तक मुल्क के तमाम इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा और हफ्स में शदीद इजाफा होगा। ताहम और चंद रोज़ का इंतज़ार मानसून बारिशें पूरे ताकत और शिद्दत के साथ मुल्क में दाखिल होने को तैयार हैं। सबसे पहले मानसून बारिशें शुमाल मशरक़ी पंजाब से शुरू होगी। दूसरी जानिब सिंध के साहली और मशरक़ी इलाकों में शदीद बारिशों से आगाज़ होगा। जुम्मा, हफ्ता और इतवार के रोज़ पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान समेत सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद बारिश और शदीद मौसमी हालात का खतरा है। कराची समेत सूबा सिंध, जनूबी पंजाब और शुमाल मशरक़ी पंजाब और बलूचिस्तान के बहुत से मकामात पर सैलाबी सूरत हाल पैदा होने का खतरा है। आने वाला सिलसिला वक्फे वक्फे से मुल्क में शदीद बारिश का बायस बनेगा और 3 जुलाई से मज़ीद शिद्दत अख्तियार करने के बाद ज़बरदस्त तरीके से चारों सूबों में तूफ़ानी बारिशों का सबब बनेगा और बारिशों की मिक़दार 300 से 400 मिलीमीटर के दरमियान हो सकती है।